अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा हम G611F बाइनरी U3 में कैसे रिपेयर कर सकते हैं, कैसे पैच कर सकते हैं। आप लोगों से रिक्वेस्ट है मेरी वीडियो को अंत तक देखें, साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंचती रहे। इसको रिपेयर करने के लिए जो फर्मवेयर वर्जन है वो और जो रूट लिंक है जिसके ज़रिए इसने रूट होना है, ये दोनों चीज़ें मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दी हैं, आप लोग वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। ये मेरे पास G611F है, ये आप लोगों को मैं इसका वर्जन चेक करवाता हूँ। ये आप लोग देख सकते हैं बाइनरी U3। अगर आप लोगों का ईमान लॉकिंग शो नहीं होता तो आप लोग अपने फ़ोन को वाईफाई के साथ कनेक्ट करेंगे। जब वाईफाई के साथ कनेक्ट करेंगे तो आपका ये ईमान लॉकिंग का ऑप्शन शो हो जाएगा। ADB इनेबल करने के बाद अब हम ऑक्टोप्लस का सैमसंग टूल ओपन करेंगे। ये मैंने अपना मोबाइल लैपटॉप के साथ कनेक्ट कर दिया है। ये हमारा टूल ओपन हो चुका है। अब यहाँ से हम इसका मॉडल सेलेक्ट करेंगे। आप लोग मैनुअल पे क्लिक कर सकते हैं, ऑटो पे भी कर सकते हैं। अगर ऑटो पे करेंगे तो मॉडल सेलेक्ट नहीं करना पड़ेगा, सिर्फ कनेक्ट पे करेंगे तो आपका मॉडल कनेक्ट हो जाएगा। अगर मैनुअल पे करना है तो मैंने मैनुअल पे किया है। यहाँ पे अपने फ़ोन का IMEI नंबर राइट करेंगे और फिक्स IMEI ए फिक्स पे क्लिक करेंगे। ये हमारा IMEI नंबर जो है रिपेयर होना स्टार्ट हो चुका है।
ये हमारा एक आईएमई नंबर रिपेयर हो गया है, लेकिन ये इमरजेंसी कॉल पे है, मेरा इसके अंदर सिम है। तो अभी हम दूसरा आईएमई नंबर रिपेयर करेंगे। ये हमारा दूसरा आईएमई नंबर भी रिपेयर हो चुका है। ये आप लोग देख सकते हैं, हमारा दोनों आईएमई नंबर रिपेयर हो चुके हैं। अब हम इसको पैच कर लेंगे। रिपेयर नेटवर्क,
ये आप लोग देख सकते हैं नो सर्विस पे चला गया है, सिग्नल उठा रहा है। ये जैज़ की सिम है इसके अंदर और ये इसके सिग्नल आ चुके हैं। इसका नेटवर्क सक्सेसफुली रिपेयर हो चुका है। तो आप इसी मेथड से अपने फ़ोन का IMEI रिपेयर कर सकते हैं, पैच कर सकते हैं। इसके लिए जो वर्जन है वो फर्मवेयर और रूट मैंने दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, आप लोग वहाँ से डाउनलोड करके ये कर सकते हैं। ये हर एक U3 वर्जन पे नहीं होता, इसलिए मैंने लिंक जो है वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। थैंक्स फॉर वाचिंग माय वीडियो। अल्लाह हाफिज़।